نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دنیا میں اللہ پاک نے انسان کو بھیجا ہے اپنا خلیفہ بنا کر کے حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کو اپنا خلیفہ ہم نے بنایا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَةً کہ انسان اللہ کا خلیفہ ہے اور اللہ کی طرف سے آسمان سے جو احکام نازل ہوں گے ان کو انسان ہی نافذ کرے گا دنیا کے اندر انبیاء کرام علیہ السلام ہے اور انبیاء کے بعد پھر یہ ہے کہ علماء کرام ہے اور سلاطین ہے اور جس طرح نبوت کا انتخاب علم کی بنیاد پہ ہوتا ہے نبی سے بڑا عالم کائنات کے اندر کوئی نہیں ہوتا اور نبی بھی ہوتا ہے اور حاکم وقت بھی ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم عالم بھی تھے حافظ بھی تھے قاری بھی تھے اور حاکم وقت بھی آپ تھے خلیفۃ اللہ اللہ کے خلیفہ بھی آپ تھے اور خاص طور پر فتح مکہ کے بعد اللہ پاک نے آپ کی خلافت عام ہو گئی اس کے بعد پھر یہ کہ 800 سال 900 سال تک جو یہ حکومتیں چلتی رہی اسلامی 800-900 سال تک انتخاب ہوتا تھا زیادہ تر اس میں ناانصافیاں بھی ہوئی درمیان میں بہت سے واقعات ہیں بیسی میں بلکہ سینکڑوں واقعات ہیں لیکن تاہم یہ بات پیش نظر رہتی تھی کہ حاکم کے لیے گورنر وزیر اعلیٰ اس کے لیے انتخاب اس شخص کا کیا جاتا تھا کہ جو اللہ کی مزاج کو سمجھتا ہو اللہ کی مرضی کو سمجھتا ہو علماء ہی کا انتخاب کیا جاتا تھا عالم ہوتا تھا وہی حاکم ہوتا تھا جو حاکم ہوتا تھا وہی عالم ہوتا تھا اب اللہ کے فضل و کرم سے ماشاءاللہ دیکھیں کہ اب حاکموں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ فجر کی سنتیں کتنی ہیں فجر کے فرض کتنے ہیں اور اس میں ظہر کی کیا ہے مغرب کی کیا عشاء کی کیا ہے اب آج کل تو انتخاب مسلمانوں میں سب سے بڑا بے حیا بے شرم زانی بدکار اور بالکل کمینہ ابن کمینہ اس کا انتخاب ہوتا ہے یہ تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاتی علی الناس زمان یکون فیہم اسعد الناس لکا ابن لکا میں ان الفاظ کا ترجمہ آپ کو کس طرح بتا دوں لیکن میری مجبوری ہے ترجمہ آپ کو بتا دیتا ہوں یاتی علی الناس زمان ایک زمانہ ایسا آئے گا یکون فیہ اسعد الناس سب سے زیادہ قیمتی انسان کون ہوگا لکا ابن لکا کمینہ کمینہ کا بچہ باپ بھی کمینہ ہے بیٹا بھی کمینہ باپ بھی کمینہ دادا بھی کمینہ سوچتے رہو یہ میں نے اپنے گھر میں یہ عبارت نہیں بنائی یہ حدیث کے الفاظ ہیں یاتی علی الناس زمانہ ایسا آئے گا یکون فیہ اسعد الناس لوگوں میں سب سے زیادہ نیک بخت آدمی قیمتی آدمی نیک بخت پتا نہیں ہے نیک بخت ہے کیا یقول اسد الناس لکا ابن لکا کمینہ کمینہ کا بچہ
जब लोगों में अकल थी, समझदारी थी, इंसानियत थी, तो ये जो पेशे होते थे हमारे, जैसे लोहारी का पेशा है, लोहार का, उसको अरब लोग कहते थे हद्दाद, हद्दाद लोहे का काम जो करता है लोहार। हमारे बलोच लोग, बिरोही लोग, हम इसको कहते लोड़ी, लोड़ी। तो आम आदमी को इसकी इजाज़त नहीं होती थी कि लोहार को वो अपनी बेटी दे दे, लोहार के बेटे को अपनी बेटी दे दे। दर्जीगिरी का जो पेशा था अच्छा था, लेकिन वो सोना गिर के पेशे के बराबर नहीं था, वो आम ताजिर के बराबर नहीं था। उसको खयात कहते थे। वो पेशा वो इस किस्म का होता था। मोची जो होता था वो अल्लाह का भला करे, उसको कहते थे हज़्ज़ा, मोची। आम आदमी को शरण इसकी इजाज़त नहीं होती थी कि वो अपने अल्लाह का भला करिए कि बेटी आम तबके का आम ताजिर है, इज्जतमंद आदमी है, वो मोची के बेटे को दे दे। ये पेशे होते थे बाकायदा, मरातिब भी होता था इंसान के किरदार को, इंसान के अमल को, इसके करतूत को, और इसकी ये क्या अल्लाह का भला करे सरमायेदारी को कि क्या खाता है, कहाँ से कमाता है, किस तरह। नाई जो होता था, नाई, उस नाई को अल्लाह का भला करे नाई कहा जाता था, हल्लाक, नाई। नाई का पेशा भी अच्छा नहीं होता था। और वो जो पछने लगवा करके, पछने लगवाता और लोगों के खून निकालता, जैसे कि 17, 18, 19 तारीख, 21 तारीख को ये पछने लगवा करके हिजामत जिसको कहते आज कल के सुन्नत नबवी, लेकिन उसका जो पेशा करने वाला जो होता था उसको हज्जाम कहा जाता था, नाई को हल्ला कहा जाता था, इसको हज्जाम कहा जाता, पछने लगवा करके खून निकालता। ये भी घटिया किस्म के पेशे थे। और बाद रिवायत में यह आ गया कि इससे जो आपको मजदूरी मिल जाती है वो जानवरों को आप खिलाओ, खुद ना खाओ, लेकिन बहरहाल ये पेशा होते थे। और जो गाना गाती थी उसको कहते थे गानिया मुतगन्निया, और उसको कहते थे कैना, गानिया मुतगन्निया कैना जानी रंडी, ये उसका नाम था। आपको बात समझ में आ गई नहीं आ गई? हमारे किताबों में जो तसलसल है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर के, वो इस तरीका पर तसलसल है कि गाना गाने वाली खातून गविया जानिया किस्म के, बगिया गानिया मुतगन्निया कैना, और बाजा जो बजाता था ये भी हराम, बांसुरी बजाता इसकी भी इजाज़त नहीं। अब नबी ने फरमाया कि ये जैसे कि जिना बदकारी ये सारे कमीने लोगों का पेशा था, लेकिन ज़माना एक ऐसा आएगा कि लोगों में सबसे ज़्यादा कीमती वो होगा कि लुका इबन लुका कमीना की औलाद, औलाद भी कमीना, बाप भी कमीना, दादा भी कमीना, ये सबसे ज़्यादा कीमती होंगे। अब होता यह है कि आपका कहीं बड़ा प्रोग्राम होता है जिसमें वज़ीर आला, गवर्नर, सदर, वज़ीर तशरीफ लाते हैं, तो किसी रंडी को लाते हैं नाचने के लिए, जिसको कहते हैं अदाकारा है, अदाकार नाम बदल दिया, अदाकार है वही रंडी। अब ये देखे कि वाह मोहम्मद तेरे जूतियों पे मेरे माँ बाप कुर्बान जाए, वाह मोहम्मद वाह, वाह मोहम्मद वाह। ज़बान मोहम्मद की होती है लेकिन अल्फाज खुदा के ऊपर से मज़मून खुदा का होता। नाम बदलेंगे, नाम बदल करके जानी और बेहिया किस्म के औरतों को कहते हैं अदाकारा, अदाकारें आई हुई है जिसमें सदर और वज़ीर आज़म और हमारे पाक फौज के हजरात भी, बड़े बड़े लोग, और हम लोग मौलवी तड़पते कि हमें भी तो मौका दे दो, हमारा भी जमहूरी हक बनता, हम भी तो देख ले। और बाज उलमा उनके सदके में मौलवी भी देखते हैं, है वाह मोहम्मद वाह, वाह मोहम्मद वाह, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या बात की।
अब जानी अल्लाह का भला करे वो हो गए अदाकार, गविया गानी और मुतगनी है कि एक बेहया दुनिया का वो औरतें पाल करके रखी है और औरतों पे कमाई करा करके उसके चकरे के अड्डे खुले हुए हैं, वो चकलों से उसको पैसे मिलते हैं और वो उन ख्वातीन का कुरान ने उस बेहया को कहा वला तुकरिहू फतयातकुम अलल बिगाई इन अरदना तहसुनन लितबतगू अरदल हयातिद दुनिया, तुम्हें शर्म आनी चाहिए कि वो लोंडी होकर के जर खरीदे लेकिन जिना से उसको नफरत है, तुम मजबूर करके उससे जिना करवा करके चार पैसे तुम्हें मिलते हैं। ये अब्दुल्ला बिन उबई रईसुल मुनाफिकीन जो था, उस वक़्त मुनाफिक होता था, उस वक़्त नाम होता था उसका मुनाफिक, और मोहम्मद रसूलुल्लाह कब्र से उसको उतार करके, बेटे का नाम भी अब्दुल्ला था, बाप का नाम भी अब्दुल्ला था, बेटा आ गया कि या रसूल अल्लाह ये बदबख्त जहन्नम में जा करके जल करके राख हो जाएगा मेरा बाप, ऐ मोहम्मद तेरी सिफारिश पर कुछ तो होना चाहिए। इसको कब्र से निकाला, मेरे नबी ने अपनी इस्तेमाल शुदा कमीस उसको पहनाई कफन के तौर पर और अपना लुआब मुबारक उसके मुंह में भी डाला और जनाजों के लिए खड़े हो गए। हजरत उमर फरमाते कि मैं अपनी जुरत पर हैरान हूँ, मैंने नबी का हाथ पकड़ा, मैंने कहा पीछे हट या रसूल अल्लाह, अउद्दु अलैह कदा व कदा या उअद्दिदु अलैह कदा व कदा, इसने फिलहाल जगह ये किया, फिलहाल जगह में नुकसान पहुँचाया, फिलहाल जगह ये किया, फिलहाल जगह ये किया, इस बेगैरत की नमाज जनाजा पढ़ा रहे। फरमाते उमर, उमर छोड़ो मुझे ममानत नहीं आई, मेरी रहमतें रहमत मुझ पर गालिब है, शफ़क़तें मुझ पर गालिब है, रहमत गालिब है, मुझ पर पाबंदी नहीं है, मैं नमाज जनाजा पढ़ा देता हूँ। लुआब मुबारक भी मुँह में डाला, अपनी कमीज मुबारक भी उसको पहना दी, कब्र से निकाल करके अपने रान पर उसका सर भी रखा, उसके बाद उसको अल्लाह का मतलब नमाज जनाजा भी आपने पढ़ा दी, मुझे मना नहीं किया गया। कुरान कहते हैं वला तुसल्ली अला अहद मिनहुम मात अबदन वला तक़ुम अला क़ब्रिह, खबरदार आज के बाद इनकी नमाज जनाजा नहीं पढ़ना। दसवां पारा सूरह तौबा है। मैं अर्ज कर रहा था कि नाम बदलना है, मुनाफिक होता था उसको हमने एजेंसी कह दिया, थोड़ा सा फर्क होगा लेकिन उस जमाने में यही था। और जो जानी किस्म के बदकार किस्म के गविये ख्वातीन होते थे उनको हमने अदाकार कह दिया। और अल्लाह आपका भला करे, हमारी किताबों में कि नाई नाई वो आम मुअज्जज लोगों को वो अपनी बेटियों को न दें, उनके औलाद को, और उनसे भी न लें, उनसे भी न लें। और नाई को हमने उसको पता नहीं क्या कहा, क्या कहते नाई का क्या नाम रखा आप लोगों ने, हेयर शोज पता नहीं क्या क्या नाम है। और वो जो अल्लाह का भला करे दर्जी है उसका नाम रखा टेलर मास्टर, टेलर मास्टर। और मोची जो है ना उसका नाम रखा चप्पल शोज वाला, चप्पल शोज वाला। तुम कुछ भी करो, पाखाना का नाम अगर तुम लड्डू रखो, पाखाना पाखाना रहेगा, तुम्हारे नाम रखने से लड्डू नहीं बनेगा, वो पाखाना ही है। तो जितने घटिया किस्म के पेशे थे, घटिया किस्म के पेशे, नाम उनका बदला, घटिया किस्म के अमल, घटिया किस्म का जो अमल था उसको अल्लाह आपका भला करिए कि घटिया अमल को उसका नाम रंडीगिरी, और इसी तरीके पर गविया मीरासी उसका नाम रखा अदाकार है। करोड़ों रुपए उनके एक एक प्रोग्राम पे, हर गुनाह की अपने नहूसत है। मैं ये आपसे अर्ज कर रहा था, इसको जुल्म कहते हैं, जुल्म भी इसी को कहते हैं कि नाम को बदलना। फरमाया कि जमाना आएगा शराब का नाम बदल करके उसको पियेंगे, शराब शराब है, उसको तुम कुछ भी किसी भी मशरूम का रूई अफजा नाम रख दो, जामे शीरीन रख दो, उससे वो शराब शराब तो जामे रूई अफजा तो नहीं बनेगा। ये एक सिलसिला है। शरी तौर पर मैंने अर्ज किया कि हर गुनाह की नहूसत है, लेकिन शरीयत ने जो इस्तिलाहात मुकर्रर की उनको तब्दील करना ये एक मुस्तकिल जुल्म है। जुल्म कहते हैं कि जिस मकसद के लिए जिस अमल को अल्लाह ने पैदा किया उससे हट करके दूसरी जगह इस्तेमाल करना।
इबादत अल्लाह की है और आप उठा करके गैरुल्लाह की इबादत करेंगे तो कुरान कहता है इन्न शिर्का लज़ुल्म अज़ीम, क्या अपना जुल्म किया, ये जुल्म है। इन्न शिर्का लज़ुल्म अज़ीम, पगड़ी बनी हुई है सर पर रखने के लिए और इस पर मैं बिरयानी डाल करके आपको पेश कर दूं, ये जुल्म है। जूता बनना है पहनने के लिए, जूते के अंदर बिरयानी डाल करके आपको दे दूं, ये जुल्म है। वो डब्ल्यूसी जो बाथरूम में रखने के लिए, उसमें बिरयानी डाल करके आपके सामने पेश करूं कि मौलाना क्या कर रहे हैं। अरे बाबा ये साफ है, साफ है यार, आज दुकान से खरीदी है। अरे बाबा साफ है, ये क्या डब्ल्यूसी तो है, इसको जिस मकसद के लिए बनाया पखाने के लिए बनाया गया, तुम इसमें बिरयानी में पेश कर। अरे बाबा साफ है, अरे बाबा साफ है, उसका ये मकसद ही नहीं है। है ये जुल्म है, इसको जुल्म कहते हैं। इबादत अल्लाह की करनी है, आप गैरुल्लाह की इबादत करेंगे, ये जुल्म है। किसी को कत्ल करना जबकि कत्ल करना नाजायज और हराम है, ये जुल्म है। माल किसी का छीनना ये जुल्म है। अल्लाह के साथ टक्कर लेना, इबादत न करना, ये जुल्म है। खुदा के साथ शिर्क करना, ये जुल्म है। जिना जुल्म है जिसकी इजाज़त नहीं है, चोरी जुल्म है, डकैती जुल्म है, गीबत जुल्म है, ये सारे जुल्म के अकसाम हैं, ये सारे जुल्म के अकसाम हैं। मेरे नबी फरमाते हैं कि जालिम जालिम की भी मदद करो और मजलूम की मदद करो। सहाबा ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह जालिम की मजलूम की मदद तो समझ में आ जाती है कि मजलूम की मदद करें, लेकिन जालिम की मदद किस तरह। फरमाया कि जालिम को जुल्म से रोको, शराब पी रहा तब भी जुल्म कर रहा, जुल्म से रोको। नमाज नहीं पढ़ रहा अल्लाह के साथ टक्कर ले रहा, जुल्म है तब भी रोको। किसी को कत्ल कर रहा तब भी जालिम हाथ उसका रोको। किसी के माल को छीन रहा तब भी वो जालिम हाथ उसका रोको। उनसुर अखा का जालिम ओ मजलूमा, मजलूम के हाथ तो रोक, मजलूम के साथ तो हम मजलूम का हाथ बटा दो, उसके साथ तो तआवुन करो। उन्होंने कहा जालिम का क्या है, जालिम यही है अपनी माँ के साथ अपना मुंह काला कर रहा, जालिम है। अपनी बहन के साथ अपना मुंह कर रहा काला कर रहा तब भी जालिम है। किसी के माल को ले रहा तब भी जालिम है। खुदा के साथ शिर्क कर रहा तब भी जालिम है। जालिम के साथ तआवुन न करो, जालिम को रोको। मर रहा मिनकुम मुनकरन, जो किसी भी मुनकर नाजायज चीज़ को, ये सारे जुल्म है। मुनकर को देखे फलयुगैर बियदिही, हाथ से उसको रोक ले। फ़इल्लम यस्तति फ़बी लिसानी, अगर न कर सके तो फिर अपनी ज़बान से। फ़इल्लम यस्तति फ़बी कल्बी, दिल में तो कम अज़ कम उस पर लानत तो भेजे। आप दिली तौर पर तुम्हारा हिस ख़त्म हो गया, तुम्हारी अकल ख़त्म हो गई, वो विजदान ने काम करना छोड़ दिया कि आप इसको बुरा भी कहने के लिए तैयार नहीं है। और फिर जब जालिम जुल्म करता है, जालिम के जुल्म के साथ आप जालिम के साथ तआवुन करें तब भी तबाही, जालिम के साथ तआवुन न करें खामोश रहें तब भी इंशाअल्लाह तबाही। और जब खुदा का अजाब आएगा वत्तकु फितनत ला तुसीबन अल्लदीन ज़लमू मिनकुम खासा, वत्तकु फितनत ला तुसीबन अल्लदीन ज़लमू मिनकुम खासा, जब खुदा का अजाब आएगा सिर्फ जालिमीन पर नहीं आएगा, उसमें तबलीगी भी जाएगा, मौली मंजूर भी जाएगा, उसमें तहज्जुद गुजार भी जाएगा, कोई बचेगा नहीं। वत्तकु फितनत ला तुसीबन अल्लदीन ज़लमू मिनकुम खासा। और जालिमी को अल्लाह ने गिनवा गिनवा करके उनकी तारीख जो कुरान में बयान किया कि कोई जालिम खुदा से जीत नहीं सका है, कोई जालिम मैदान मार नहीं सका है, कोई जालिम आगे निकल नहीं सका है। चंद दिन उसके अंदर हवा भरी हुई है, वो कुछ तो यह है कि उछलता कूदता आपको नजर आएगा, लेकिन आज तक कोई जालिम कामयाब नहीं हुआ, खुदा से वो मैदान मार नहीं सका, बचा नहीं। कोई भी किसी नबी के साथ आ गया वो किस तरह भी करे। एक मजलूम किस्म का नबी 950 बरस, 950 बरस कहते हैं अल्लाह के लिए, ऐ मेरी कौम, ऐ मेरी कौम, अल्लाह के लिए बहुत कुछ, ये जुल्म करना छोड़ दो, ये शिर्क करना छोड़ो। कहते मा नरा कत्तबा के इल्ला लदीन हुम अराज़िलुना बादी अर्राय, तेरे पास तौहीद में आने वाले सिर्फ चंद किस्म के गिरे पड़े लोग हैं, हमारी निगाहों में, हमारी सोसाइटी में बेहियाई की सोसाइटी में इनकी कोई हैसियत नहीं जो तेरी बात मान रहे। वमा नरा कत्तबा के इल्ला लदीन हुम अराज़िलुना बादी अर्राय,
वमा नरा लकुम अलैना मिन फज़ल, तुम्हारी कोई हैसियत नहीं, तुम्हारे कोई मकाम, तुम्हारा मकाम और हैसियत कुछ भी नहीं है, तुम्हें कोई फजीलत हम पर हासिल नहीं है। प्रॉपर्टी के मालिक भी हमें, जायदाद के मालिक हमें, हुकूमत के मालिक हैं, हथियारों के मालिक है, जब तक पूरा हमारा जमात हमारी बनी हुई है। मा नरा कत्तबाक इल्लल्लज़ीन हुम अराज़िलुना बादियर राय, ये नज़रिया काफिरों का है जब मेरे मुसलमानों में मशहूर हो गया। अवाम तेरे भेड़ बकरियां हो, तू उसी अवाम को लेकर के तू मौलवियों के खाल उतार दे, तू मौलवियों को जूता मार दे उनके। जिंदाबाद जी, जिंदाबाद। वमा नरा कत्तबाक इल्लल्लज़ीन हुम अराज़िलुना बादियर राय, तेरे पैरवी करने वाले चंद गरीब लोग हैं, इनको अलग थलग करो। जब हमसे मिलते हो, हमसे मिलते हो, मैं सेठ, मैं सरमायादार, मैं बड़ा आदमी, अगर मुझे कलमा सिखाना है इनको अलग करो। वमा नबितारिदिल्लज़ीन आमनु वमा नबितारिदिल्लज़ीन आमनु इन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम, मैं इन ईमान वालों को धुतकार नहीं सकता, मैं नहीं इनको अलग नहीं कर सकता। खुदा का दैन है कि खुदा तुम्हारे जैसे बेगैरतों को ईमान की तौफीक नसीब नहीं करता और आपको कलमे पढ़ने की तौफीक नसीब नहीं करता। इनको अल्लाह ने मुवहिद बनाया। मैं वमा इल्मी बिमा कानू यामलून, मुझे इनके अमल का पता नहीं, मैं जाहिर में देख रहा हूँ कि वाकई खुदा को मानने वाले और उधर से वो बेगैरत करें। वमा नरा कत्तबाक इल्लल्लज़ीन हुम अराज़िलुना बादियर राय, हमारी सोसाइटी में, हमारे मुआशरे में, हमारे माहौल में, हमारे इलाके में ये गिरे पड़े लोग, गरीब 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 लोग हैं। तो हुआ क्या, गरीब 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 लोग। वमा नरा लकुम अलैना मिन फज़लिन बल नज़ुन्नुकुम काज़िबीन, हम आपको झूठे समझते हैं, नबी तुम भी झूठो, तुम्हारे मानने वाले भी झूठे। फरमाया कि ऐ अल्लाह, रब्बी ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल रब्बी ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफिरीन दय्यारा, ऐ अल्लाह इनमें से किसी को बसने वाले ज़मीन पर न छोड़ दें, मैं तंग आ चुका हूँ 950 बरस मैंने, अब कहा तैयार हो जाओ, खुदा का ऐसा अजाब आएगा कि तुम देख लेना। कश्ती बनाओ, हमने नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया ये जालिम मानेंगे नहीं, कश्ती बना लो। नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बना रहे, अल्लाह रहनुमाई कर रहा है, सबसे पहले कश्ती नूह ने बनाया। सुभान अल्लाह, तुम्हारी टेक्नोलॉजी हमारे उरूज पर पहुंच गया है, हमारे टेक्नोलॉजी के बच्चे, टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी नबी ने बनाया। जी हाँ, वकुल्लमा मर्रा अलैहि मलअ मिन क़ौमिन सख़िरू मिन्हु, जब भी बेगैरत उसके सामने से गुजर जाते हैं और कहते हैं ओ इधर खुश्की है और खुश्की पर कश्ती चलेगी, इतना बड़ा जहाज बना रहा है खुश्की पर। और जब अल्लाह का अजाब आ गया, जब अल्लाह का अजाब आ गया, खीलना या नूह उहबित बिसलामिन मिन्ना व बरकातिन अलैक बिस्मिल्लाहि मजरिहा व मुरसा इन रब्बी लगफूरुर रहीम, मेरे प्यारे नूह, 80 बंदे सिर्फ आपके 950 बरस में 80 बंदों ने आपकी बात मानी, सवार करके निकल जा, वो पानी आएगा कि ये पानी आसमान से बात करेगा, ये सैलाब आएगा पहाड़ों पे भी, पहाड़ों पे भी कोई बचेगा नहीं। बेटे को कह रहा है, ओ मेरे प्यारे, या बुनैयर कब माना वाला तकुम माल का फिरीन, ऐ मेरे प्यारे बेटे आकर के सवार हो जा, सवार हो जा। खाल साहबीला जबरियासी मुनि मिनलमा, मैं जा करके चढ़ूंगा पहाड़ पे, पहाड़ मुझे बचाएगा। खाल आसिम मिन अमरिल्ला, अल्लाह के हिसाब से आज कोई बचाने वाला नहीं, मेरे प्यारे बेटे ये मामूली वो सैलाब नहीं है, इधर से ज़मीन उबलने लगा, उधर से आसमान बादलें बरसने लगी, पहाड़ों के ऊपर से ये कश्ती है जो बिल्कुल पहाड़ों के ऊपर से जा रहा है, खुदा जाने हज़ारों फिट ऊपर, पूरी दुनिया के अंदर तूफान आ गया, तूफान आ गया। सुभान अल्लाह, वकील या अर्ज़ इब्लई मा कि वया समाउ अक्री वगीज़ल मा वखुदियल अम्र वस्तवत अलल जूदी, कई साल पहले, 1000-1500 साल पहले ये कश्ती उस पहाड़ के ऊपर भी लोगों ने देख लिया, इस कश्ती को वस्तवत अलल जूदी, जूदी पहाड़ के ऊपर जाकर के
पूरी कौम तबाह हो गई। हम आदम अलैहिस्सलाम आदम पहला, नूह अलैहिस्सलाम आदम सानी उसको कहते। इस वक्त तुम लोग जितने बैठे हो ना, ये नूह अलैहिस्सलाम की औलाद है, खुदा ने उनको तबाह कर दिया। ये जालिमों की एक तारीख है। वैला आदिन कौम हूदा قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ان انتم الا مفترون هود عليه الصلاه والسلام والى ادنى قوم هود قوم عاد کی طرف حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام اگے او ظالم و ظلم کر رہے ہو شرک کر رہے ہو اور بدمعاشی کر رہے ہو بے حیائیاں دنیا کی تمہارے اندر ہے چھوڑو چھوڑو ان باتوں کو اس طرح نہ کرو اس طرح نہ کرو اس طرح نہ کرو انہوں نے کہا ان نقول الا تراك بعض الهاتين بسو ہمارے معبودوں کے بتوں کے بدعا تمہیں لگ گئی ہے تم نے کسی اور طرف رخ کیا ہوا تمہارا رخ کسی ہمارے معبود نے بتوں نے تمہارا دماغ بگاڑ دیا چل نہیں ماننا یہ دوسری جماعت ہے ظالموں کی دوسری جماعت الا ان عاد كفروا ربهم الا بعد لعاد قوم هود خدا کی لعنت ہو ان پر پھر فرمایا کہ آٹھ دن سات راتیں اور آٹھ دن سات راتیں آٹھ دن ہوا آگئے یہ ہود علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ستر ستر اسی اسی ہاتھ کے خدا کے بندوں یہ میرا ایک زرہ ہے یہ زرہ یہاں سے لے کر کے یہاں تک ایک زرہ ہے اس کو تم ماپو جاؤ ساٹھ ساٹھ زرہ کا مسجد سے باہر جا کر کے نکلے گا یہ مسجد تک اتنے لمبے لمبے لوگ ہوتے تھے لیکن قرآن کہتا کہ جس وقت خدا کا عذاب آ گیا اللہ نے یہ ہوا سات آٹھ دن یہ ہوا اور طوفان ان پر مسلط ہو گیا اور ہوا نے اٹھا اٹھا کر کے ان کو دے مارا جیسے کھجور کے لمبے لمبے درخت ہوتے ہیں کأنہم اعجاز نخل منکر ایسے پڑے ہوئے یہ ظالموں کی تاریخ ہے تیسری ایک تاریخ قرآن نے ذکر کی ظالموں کی وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره قوم سمود کی طرف حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنا کر کے بھیجا گیا صالح علیہ الصلوۃ نبی کر کے کچھ دکھاؤ کر کے کچھ دکھاؤ کر کے کہا کیا دیکھنا چاہتے ہو کہا کہ میں اپنے اللہ سے اپیل کروں گا میرا اللہ کر کے وہ سامنے والے پہاڑ سے اونٹنی نکال دے گابن قسم کی اونٹنی ہو گابن اونٹنی ہو سامنے والے پہاڑ سے نکال دے صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی پتھر پھٹ گیا اور اونٹنی اس سے نکل گئی یہ مولوی فضل الرحمن نہیں ہے یہ مولوی منظور نہیں ہے یہ تقی صاحب نہیں ہے جو اس طریقے پر ہم لوگ یہ تبلیغیوں کی دعا نہیں ہے یہ اللہ کے مظلوم نبی کی نبی ہو کر کے دکھاؤ کہا کیا دیکھنا چاہتے ہوں میری صداقت میری سچائی کے لیے کیا چاہیے کہا سامنے والے پہاڑ سے ہم سارے بے غیرت جمع ہوتے ہیں ہم سارے الو کے پٹے یہ بیگ ہم جمع ہوتے ہیں جمع ہو کر کے بڑے بڑے ہمارے سرمایہ دار جمع ہوتے ہیں تو کر کے دکھا اس پہاڑ سے ہمیں اونٹنی نکال کر کے دکھا دے جو اونٹوں کے شوقین تو اسی وقت سے تھے اب بھی ان لوگوں میں آپ دیکھیں کہ انہیں کی اولاد چل کر کے اونٹوں کا شوق انہیں کر کے دکھا دے دیکھتے دیکھتے پہاڑ پتھر پھٹ گیا اونٹنی اس سے نکل گئی گابن اونٹنی اس سے نکل گئی ویا قوم ہادی ناقۃ اللہ لکم آیتن فذروها تاکل فی ارض اللہ ولا تمسوها بسوء یہ عام اونٹنی نہیں ہے یہ میرے اللہ نے معجزتن کر کے تمہیں دکھایا اب یہ ہوگا کہ ایک دن وہ اونٹنی اتنی کھاتی تھی یہ کھائے گی چرے گی چراگاہوں میں کھائے گی پانی پیے گی اب تم صبر کرو دوسرے دن تمہارے جانوروں کی باری تیسرے دن پھر اس کی چوتھے دن تمہاری باری ہو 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 ایسی اونٹنی آ گئی جو ہمیں بھی پینے سے وہ سارے چشمے کا پانی بھی پی لے اور اسی طریقے پر یہ کون سے آؤ یار اس کا کام مکمل کرتے آؤ یار اس کا کام مکمل کرتے آؤ یار مولوی منظور کو راستے سے ہٹا دیتے ہیں ہم لوگوں کے لیے بھی کبھی پیسے لگتے ہیں ہماری قیمتیں بھی لگ گئی ہے تمہیں معلوم نہیں ہے قیمت لگانے والے انڈیا نہیں ہے میرے قیمت لگانے والے ہماری قیمت لگانے والے غیر مسلم ہندو بھی نہیں ہے تقی صاحب کی فضل الرحمان کی مولوی منظور کی سروں کی قیمتیں وہ آپ کے مسلمان وہ لگاتے ہیں جن کو تم مسلمان کہتے ہو میں تو ان کو بے ایمان پکا کافر مرتد کہتا ہوں لیکن جنہوں نے قیمت لگائی ہے میں نام نہیں لیتا چونکہ ملک کی طرف سے پابندی ہے
अब आखिर हुआ क्या, आखिर हुआ ये कि एक खातून ने एक जवान को कहा, कुदार को, खातून सोनी लड़की, उसने कहा कि इस ऊंटनी को मार, इस ऊंटनी को मार, ऊंटनी को भी मार और मेरा भी मार, दोनों मार, मैं मरवाने के लिए तैयार हूं, लेकिन वो मरने के लिए ऊंटनी तैयार नहीं है, मैं तो मरवाने के लिए तैयार हूं। ये बड़ों की तारीख सुन लो, जो नबियों के साथ टक्कर लेने वाले, दीन के साथ टक्कर लेने वाले, उनकी तारीख तो देखो, किसके लिए, अल्लाह की उस ऊंटनी को, वो उसकी कोंचें काट डालता, आप पढ़ते रहते, वो आखिरी पारे के अंदर भी छोटी सूरत, सूरत शम्स भी है, फाकरुआ फकज़बू फाकरुआ, साले अलैहि सलातु वस्सलाम की उन्होंने तकदीब कर दी, फाकरुआ ऊंटनी की कोंचें कोट डाले, ऊंटनी की कोंचें उन्होंने काट डाली, उसके पांव उन्होंने काट डाले, तो यही खुदार था, सोहनी लड़की आ गई, सोहनी लड़की, हमारे मौलवियों की दाढ़ियां ये जो पकड़ते हैं ये इस तरह नहीं, इसके पीछे भी लड़कियां होती है, ये जो हम लोगों को जो इस तरीके पर मौलवियों को धक्का देते हैं, जो हमारे अपने लोग हमारे मारते हैं, ओ इसके पीछे भी बड़ा मसला होता है, इसके पीछे शराब की बोतल भी है, इसके पीछे पैसे भी है, और इसके पीछे औरतें भी है, क्योंकि बाहर की दुनिया नंगी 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 औरतें भी इनको दे दें तो ये मरते हैं उसके लिए जी। एक ने, एक खातून ने कहा इस ऊंटनी को मार दे, मैं मरवाने के लिए तैयार हूं, मैं तेरी तू मेरा। दूसरी एक मालदार किस्म की खातून ने, वो खुद तो इस्तेमाल के काबिल नहीं थी, कहने लगी मेरी बच्ची जवान है, उसने उस दूसरे बदमाश को कहा मैं अपनी बच्ची आपके हवाले कर लेता हूं, मारो इसको। दो बंदों ने जाकर के उस ऊंटनी को कत्ल कर दिया, अल्लाह अल्लाह, उस ऊंटनी को कत्ल कर दिया। साले अलैहिस्सलाम रोने लगे, हजरत साले अलैहिस्सलाम रोने लगे, कहने लगे कि अब मैं खुदा के अजाब को रोक नहीं सकता, अब आपको वार्निंग देता हूं, वार्निंग देता हूं आपको, नबी वार्निंग देता है, नबी को पता चलता है, अल्लाह उसको इतला कर देता है, और किसी मौलवी को, तबलीगी को, रावणवानों को ये पता नहीं चलेगा, मौलवी मंजूर को पता नहीं चलेगा, उसके शेख मौलाना सलीमुल्लाह को भी पता नहीं चलेगा। नबी ने कहा कि तुमने बगावत और जुल्म की हद कर दी, तुमने कोई कमी नहीं की, तुमने कोई कमी नहीं की, बगावत और जुल्म की हद कर दी, अब तुम्हें बताता हूँ, तमत्तौ फी दारिकुम सलासत अय्याम, तमत्तौ फी दारिकुम सलासत अय्याम, तीन दिन तक तुम बचोगे, तीन दिन में तुम्हारा बुरा हाल होगा, वार्निंग दे रहा हूं, ज़ालिक वादुन गैरु मकज़ूब है, खुदा का अज़ा, खुदा का वादा है, उसको झूठलाया नहीं जा सकता, वो झूठा कभी भी नहीं होगा, सच्चा होगा, तीन दिन के वार्निंग है, देख लेना, ये मौली मंजूर की बात नहीं है, पीर झूठे पीरों की बात नहीं है, ये नबी की बात है, वही से आपसे कह रहा हूं, वही के जरिए से आसमान से बात आ गई, ऑर्डर आ चुका है, तमद्दौ फी दारिकुम सलासत अय्याम, तीन दिन तक तुम रह सकते हो, तीन दिन में, पहले दिन में हवा चली, उनका रंग जर्द पड़ गया, दूसरे दिन हवा चली, रंग सुर्ख पड़ गया, तीसरे दिन हवा चली, रंग काला हो गया, कोयले की तरह हो गए, और फिर यह कि फरिश्ते ने चीख मारा, आवाज आ गई, वाखज़ अल्लज़ीना ज़लमू सैहतु, वाखज़ अल्लज़ीना ज़लमू सैहतु, ये जालिम जालिमों को चीखने, जी दब के सारे मर गए, जैसे बम की आवाज होती है ना, बम की आवाज से फटने से यह होता है कि लोग, आवाज से भी बहुत से लोगों का जामा गीला हो जाता है, मर जाते हैं, फरिश्ते ने ऐसे आवाज दी, इनकानतिल्ला से खत्म हुआ फैदा, आप यासीन शरीफ पढ़ते रहते, इनकानतिल्ला से खत्म हुआ फैदा फैदा मुखामिदून, एक झटके एक आवाज से उनके कलेजे बाहर निकले और बुझे हुए, जैसे कि बुझे हुए फसल की तरह हो गए, बुझे हुए आग की तरह, आग से गोया कि बुझ चुके हैं, इस तरीका पर हो गया, अल्लाह का भला करे, तो पहले दिन जर्द, दूसरे दिन हवा चली सुर्ख रंग हो गया, तीसरे दिन बिल्कुल काले, बिल्कुल काले, बिल्कुल काले हो गए, और फिर अचानक आवाज आ गई, वो सारे के सारे फअसबहू फी दियारिहिम जासिमीन,
अपने घरों के अंदर घुटनों के बल पड़े हुए। शुएब अलैहिस्सलाम ने लूत अलैहिस्सलाम ने जालिमी की तारीख आपसे अर्ज कर रहा हूँ, लूत अलैहिस्सलाम ने अपने कौम को कहा, ओ जालिमो इस तरह न करो, ओ जालिमो इस तरह न करो, जिना बदकारी नबी के सामने आकर के नबी बैठा हुआ इस तरह करके ट्र नबी के सामने आकर नबी बैठा हुआ है आकर के हमारे यहाँ भी बाद लोग इसको बड़ी सआदत समझते हैं, लोग मजलिस बैठे हुए टिश छोड़ देते हैं कि जी बीमारी टल गई, और जो टीट नहीं मारते और जो हवा नहीं निकालते मजलिस में वो सारे बीमारी, वो तुमसे तकड़े हैं, वो हयादार है, वो तुमसे तकड़े हैं, ये इससे मेरे नबी को शदीद नफरत थी, इससे मेरे नबी को शदीद नफरत थी। बाथरूम में जाकर के आदमी ज़रूर यह कर लेता है, लेकिन मजलिस के अंदर कुरान की मजलिस है, तकरीर है, तबलीग वालों की मजलिस है, जिरगा कोई चल रहा है और कोई फैसला हो रहा है, उसमें ठुस दूसरा का ट्र तीसरा का फिश, ये कौन सा तरीका है। वतातू नफी नादी कुमुल मुनकर, तुम अपने मजलिसों के अंदर बेहियाई के सारे काम तुम करते रहते हो, नबी के सामने ठुस कर दिया, नबी के सामने हवा निकाल दी, फिर बेरिश्ता कोई लड़का आ गया, बेरिश्ता तो उस पर लड़ते थे, वो कहते कि ये मेरा है, वो कहते कि ये मेरा है, वो कहते कि ये मेरा है। अल्लाह अल्लाह, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत हाजिरा से हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ने आपको दी 14 साल, वो उम्र में बड़े हैं, लेकिन हजरत सारा जो हजरत की पहली बीवी थी उससे कोई औलाद नहीं हो रही थी। अब हजरत चंद बेरिश किस्म के फरिश्ते आ गए, बेरिश शक्ल में हजरत के पास आ गए, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े मेहमान नवाज थे, दौड़ दौड़ करके वलकद जा रसूलुना इब्राहिम बिल बुशरा कालू सलामा खाल सलाम फमा लबिसन जा बिजलिन हनीज, जा करके गौशाला ज़बह किया और उनके लिए गोश्त भून करके लाया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, जब गोश्त लाया और वो फरिश्ते आ गए, फरिश्तों के सामने पेश किया। हमारे हम कहते हैं कि मेहमान को खाना खाएंगे नहीं खाएंगे, वो कौन सा बेगैरत होगा जो कहेगा मैं खाऊंगा, शर्म के मारे वो गरीब कह नहीं सकता। जब खाने के टाइम पे आया तो घास नहीं खाएगा, खाना खाएगा, खाना दे दो उसको, खाना खाओगे नहीं खाओगे, ये कौन सा तरीका है जी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम फमा लबिस अंजाबी इजलिन हनीज, जा करके भुनी हुए यह कि गौशाले को भून करके ज़बह करके भून करके गोश्त लाया, इनके सामने दे रखा। फलम्मा रहा ए दिए हूँ ला तफसिलु इलैहि नकिरहुम वाउ जसमिन मुखीफा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा इनके हाथ बढ़ नहीं रहे। उस जमाने के अंदर ये होता था, अगर मेहमान खाना न खाए तो ये इस बात की निशानी होती थी, पहचान होती थी, ये अलामत इस बात की कि यह बंदा दुश्मन है, अगर दोस्त होता तो खाना खाता। जब उन्होंने खाने से हाथ पीछे हटा दिया, इब्राहिम हैरान हो गए कि गौशाला मैंने इनके लिए ज़बह कर दिया, खाना पेश कर रहा हूँ, वो खाना नहीं खा रहे। कहने लगे खुदा खैर करे, क्या मसला है। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम घबरा गए, कहने लगे कि घबराओ नहीं, हम आपको खुशखबरी भी सुनाने के लिए आए और बुरी खबर सुनाने के लिए भी आए। खुशखबरी यह है, अपनी बीवी से कह दे सारा को अल्लाह आपको बेटा देगा जिसका नाम इसहाक अलैहिस्सलाम होगा। वो खातून बूढ़ी हो चुकी है और आप भी बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन फैसले अल्लाह के होते हैं, इसलिए हम आपको खुशखबरी देने के लिए आए। इस्माइल तो पहले पैदा हो चुका है, हज़रत हाजरा कहाँ, लेकिन हज़रत सारा को बता दो आपका वमरतुहु काइमतुन फज़हकत, और बीवी खड़ी थी बात सुन रही थी, अम्मा सारा मेरे माँ बाप सारा पे कुर्बान जाए, अम्मा सारा फज़हकत ताज्जुब के मारे हंसने लगी कि मैं इस बुढ़ापे में बूढ़ी खातून मुझे भी औलाद। उन्होंने कहा कि अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है, ऐ नबी के औलाद आपको औलाद मिल जाएगी। फिर कहने लगे कि इब्राहिम नाराज़ नहीं होना, आपने मेहमान नवाजी का हक अदा कर दिया, आपने गौशाल ज़बह करके लाया, हम खाने वाले नहीं, हम खाने से पाक है, खाने के लिए मौली मंजूर आएगा बाद में ज़माने में। वो खूब मौलवी लोग खा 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 करके इनका इतना पेट ही हो जाएगा कि वाह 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 वाह। एक दिन मेरी वालिदा ने मुझसे कहा, मज़दूर मुझे हाफिज़ कहती थी, मेरा नाम हाफिज़ या नसीर, असल मेरा नाम नसीर, उस्ताद उन्हें मंजूर नाम रखा, तो मंजूर तो वालिदा की ज़बान पे आता ही नहीं था, तो वालिदा कहती मजदूर, तो मुझसे कहती मजदूर हाफिज़ मजदूर, मैंने कहा जी अम्मा, कहा कि बेटा हम बूढ़ी हो गई और देहाती खातून ख़वातीन के पेट निकलते हुए देखा, लेकिन मर्द को कसम खुदा की कभी नहीं देखा। मैंने कहा अम्मा जी ये इल्म है, इल्म इल्म,
इल्म है अम्मा जी, ये इल्म है, है। तो खाने के लिए तो हम लोग मौलवी लोग भी 14वीं सदी के वह खूब तैयार। तो उन्होंने कहा महसूस नहीं करना, हम फरिश्ते हैं, खाने पीने से पाक हैं, आपको खुशखबरी देने के लिए आए। बीवी खुशी के मारे हंस रही है सुबहान अल्लाह, और फरमाया कि इन्ना उर्सिलना इला कौम लूत, कौम लूत जो तेरा भतीजा है भांजा है उसकी कौम को सद्दूम और अमूरा, उनकी बस्ती है सद्दूम और अमूरा, उनको हलाक करने के लिए आए हैं। अल्लाह अकबर, हजरत ने फरमाया किस तरह न करो। उन्होंने कहा कि खुदा का हुक्म है, हजरत लूत अलैहिस्सलाम को जा कर के उनसे मिले, लूत अलैहिस्सलाम को भी पता नहीं है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ मेरे रब क्या होगा इस किस्म के खूबसूरत मेरे मेहमानों को, जो बेरीश है, मेरे खूबसूरत मेहमान को मेरे सोसाइटी वाले देख लेंगे, वो है बेहया किस्म के, वो है लिवातत के आदि है, क्या होगा मेरे मेहमानों का क्या। दौड़ने लगे, दौड़ है वजाऊ कौम यहरऊ नहीं ले, दौड़ दौड़ करके गैर इख्तियारी तौर पर आए, शिकार आ गया है, शिकार आ गया है, शिकार आ गया है, शिकार आ गया है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने फरमाया ए अल्लाह काश कि मेरा कोई सहारा होता, इंसानी हद में ज़ाहरी तौर पर मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा, कौन मेरी पुश्त पनाही करेगा, कौन मेरे सपोर्टर, इससे बढ़ कर के किसी के मेहमान को, मेहमानों की इज्जत इस तरह लूटना, मेहमानों की इज्जत इस तरह। मौलाना फजल रहमान ने फरमाया कि जैसे कि अफगानियों को बुला बुला करके आपने यहाँ पर रखा और रख करके खूब खिलाया माशाल्लाह, और अब उनको जूते मार करके आप वापस कर रहे हैं। मेहमान की कदर यही है आपके यहाँ, कोई किसी को नहीं निकाल सकता। इन्हीं पठानों के बलोचों ने अपने हज़ारों बेटियाँ उनको दिए, पठानों के हज़ारों बेटियाँ लिए, सिंधियों ने अल्लाह को भला करिए कि पठानों से शादी की, पठानों ने सिंधियों से किए, अफगानी से किए, तुम किसको निकालोगे। इसको तो सोचा कभी किसी आलिम के पास तुम बैठे, हकायक को तुमने देखा, बाहर भी देखा, ऐसे अफगान इस तरीके पर निकालना, वो भी तो लाने वाला ज़ियाउल हक, वो भी तो फौज का बंदा था, मरहूम अल्लाह उसकी मगफिरत फरमाए, वो भी लाने वाला, वो भी था, वो कौन था, मेरा अब्बा तो नहीं था, लाया तुमने, और इसी तरीके पर धक्का दे रहे हो। आज अफगानी निकला, कल अगले वाला मरहला ये बंगाली को यहाँ से निकलाओ, अगले वाला वही हमारे मौलवी भी कहता है कि गैर कानूनी, अगले वाला कानून तुम्हारा क्या होता है, तुम 600 रुपए में खुदा की कसम शनाख्ती कार्ड नादरा वाले दे चुके हैं लोगों को 600 रुपए में, वो गोरों को भी पाकिस्तान की शनाख्ती कार्ड आपने जारी कर दिए, ये तो कोई, अब उसके बाद बंगाली को निकालना, फिर बर्मी को निकालना, फिर यह कि सिंध के अंदर जो बलोच है उनको भी निकालना, और पठान को भी निकाल देना, पंजाब के अंदर फिर यह कि जो यहाँ फिर जो पंजाबी उनको भी निकालना, तुम क्या करोगे। और फिर हमारी बहनें उनके घरों में, उनकी बहनें हमारे घरों में, हमने बेटियाँ उनको दी है, उन्होंने बेटियाँ हमें दी है, इसका हल तुम्हारे पास क्या है, तुम हो बेदीन, इसका कोई हल तुम्हारे पास नहीं। तुम्हारी अपनी बेटियां, तुम्हारी माएँ और बहनें तुम पर लानतें भेजेंगे, तुमने किसको शनाख्ती कार्ड नहीं दिए। मेरा अब्बा दफ्तर शनाख्ती कार्ड वाले दफ्तर पे बैठा हुआ नहीं है, आकर के मेहमानों को देख के लाके ढेर खूबसूरत खल करा गले देखा ना, आया बच्चे भी खूबसूरत किस्म के आ गए। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह मैं क्या करूँगा, मेरे मेहमानों की इज्जत लूट जाएगी। उन्होंने कहा कि लूत निकल जा, निकल जा, वला यल्तफित मिनकुम अहदुन वमजू हैसु तुमरून, निकलो शाम की तरफ निकलो, देख लेना इनका, पीछे मुड़ करके देखना नहीं, तुम्हें तरस आएगा इन पर, हम इनका वो हशर करेंगे। वाम तरनालिम हिजारत मिन सिज्जील, हमने पत्थरों की बारिश उन पर कर दी। ये जालिमों की तारीख है, ये जालिमों की तारीख है जी। नूह अलैहिस्सलाम की कौम वो भी जालिम, और हूद अलैहिस्सलाम की कौम वो भी जालिम, और अल्लाह का भला करे इनकी इनकी कौम सालेह अलैहिस्सलाम की कौम वाखज़त अल्लज़ीना ज़लमू सैहतो, और अगर नाराज़ ना होना, जहाँ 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 अल्लाह ने ज़ालिमीन को बयान किया, उसके बाद अल्लाह कहते व उत्बी फ़ी आदी दुनिया लानतन, ज़ालिम मलऊन है खबीस, काबिल लानत है, तुम सर कह दो कर दो, तुम किसी को सलूट करो करो, लेकिन कुरान कहते उत्बी फ़ी आदी दुनिया लानतन व यौम अल क़यामत, इधर भी इन पर लानत और क़यामत में भी ज़ालिम पे लानत है, मैं क्या करूं, तुम्हें कैसे सर कह दूं, तुम्हें किस तरीके पर सर, इस तरीके पर कोई शर्म नहीं बनता। मेरे नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अबू मूसा अशरी की बुखारी शरीफ की रिवायत है, फरमाया कि इन्नल्लाह इदा अखज़ ज़ालिमा, अल्लाह जब जालिम को ले लेता है तो फरमाते कि पकड़ता है जब उसको, लम युफलित हो तो फिर उसको कोई, लम युफलित हो अहदुन, कोई छुड़ाने वाला नहीं होता, उसको कोई बचा भी नहीं सकता। लिल्लाह फिल्लाह, लिल्लाह फिल्लाह, जालिम यह है कि डकैती, जालिम यह है कि चोर, जालिम यह है कि किसी को कत्ल करने वाला,
یہ میرے ملک کے اندر ہو رہا ہے، ظالم یہ بھی ہے کہ کسی کی ملکیت اٹھا کر کے دوسروں کو دینا، ظالم یہ ہے کہ دوسروں کی پراپرٹیاں لینڈ مافیا قبضہ کرے، یہ سارے کے سارے ظالم. خبردار خبردار، ناراض نہ ہونا، میں مجبور ہوں، ایک غریب طبقے کا انسان ہوں اور میں ایک چرواہے کا بیٹا ہوں، آپ کو سلام پیش نہیں کر سکتا. آپ کے بد کرداری کی وجہ سے، آپ کی بدعملی کی وجہ سے آپ کو میں سلام پیش نہیں کر سکتا. سلام پیش اس کو کروں، سعودی والوں کو کروں، دبئی والوں کو کتروں؟ نہ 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 نہ، بات وہی ہے کہ جیسے کہ قدار کو خاتون نے کہا کہ میں خوبصورت ہوں، میری عزت، میری عزت یہ ہے کہ لوٹو، لیکن یہ ہے کہ تم صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو قتل کرو. دوسری خوبصورت خاتون نے کہا کہ تم بھی قتل کرو، ہم تم سے مروائیں، تم اونٹ کو مارو، اونٹنی کو مارو، ہم تم سے مروائیں. یہ ہے جی، یہ ظالموں کی تاریخ ہے جی، یہ ظالموں کی تاریخ ہے. کیسے آپ کو سلام کروں؟ کیسے سعودی والوں کو محمد بن سلمان کہتے ہوئے بھی مجھے شرم آتی، محمد کا لفظ میں نے استعمال نہیں کیا ہے، ویسے آپ کو اطلاع کے لیے ہمیشہ کہتا ہوں بن سلمان، ہمیشہ کہتا ہوں بن سلمان، ہمیشہ کہتا ہوں بن سلمان، محمد بن سلمان نہیں کہتا. یہ آپ کے دبئی کی تاریخ دوسروں کے، لیکن پھر بھی شاباش، پھر بھی شاباش، پھر بھی شاباش. چھوٹا سا ملک ہے، یہ آپ کے گلشن معمار جتنا ہے، اس میں 24-28 لاکھ کی پوری آبادی ہے. قطر کے چھوٹا سا ملک ہے، چھوٹا سا. جب سعودیہ روٹی کے لیے ترستا تھا، یہ قطر والے ان کے ساتھ تعاون کرتے تھے. دوسرے ممالک ترستے تھے، یہ قطر والے ان کے ساتھ تعاون. اب قطر کو کہا گیا کہ تقریباً ہزاروں سال اس کا گیس بھی اس کا چلتا رہے گا، تیل بھی اس کا چلتا رہے گا. طالبان پر برے دن آ گئے، طالبان پر برے دن آ گئے، لیکن انہوں نے طالبان کو ٹھکانا دیا سب کو، سبحان اللہ. طالبان کو انہوں نے ٹھکانا دیا. قطر نے، چھوٹا سا ملک ہے، چھوٹا سا ملک ہے، شاید اگر میں اپنے طلبہ کے ساتھ اس پر حملہ کروں تب بھی ہم قبضہ کر سکتے ہیں، اتنے ہمارے پاس طلبہ ہے، اتنے میرے مرید ہیں. لیکن غیرت غیرت ہے، حیا حیا ہے، شرم شرم ہے. آپ نے دیکھا کہ ورلڈ کپ کا سلسلہ اس نے جاری کیا، وہاں بھی اس نے اللہ کا بھلا کرے اس طریقے پر بے حیائی کی انہوں نے اجازت نہیں دی. اور اب انہوں نے اسرائیل کی جاسوسی کرتے ہوئے، ظالموں کی جاسوسی کرتے ہوئے 8-9 اپنے پائلٹ جو انڈین تھے، پتہ چل گیا 8-9 پائلٹ جو انڈین تھے کہ وہ اسرائیل کی جاسوسی کر رہے. انہوں نے کہا پھانسی پہ فوراً چڑھاؤ، انڈیا کے حوالے بھی نہیں کرو، فوراً پھانسی پہ چڑھاؤ، فوراً پھانسی پہ. اس لیے حافظ صاحب گزارش ہے، اپیل ہے، اس قرآن کا واسطہ ہے جو آپ کے سینے میں ہے، اس قرآن کا واسطہ ہے، پاکستان کی طرف سے کچھ اعلان تو کر تاکہ ہم سر تو اٹھا سکیں. حکومتیں آپ کی ہوتی ہے حافظ صاحب، ہمت کر، ہمت کر تاکہ ہم سر تو اٹھا سکیں. امت مسلمہ کو کل خدا انشاءاللہ فلسطین کو فتح کرے گا، انشاءاللہ فلسطین والے مجاہدین فتح کریں گے، انشاءاللہ مسجد اقصیٰ تک یہودیوں کے ناپاک اعظم ان کے کامیاب کبھی نہیں ہوں گے، خدا ان کو ناکام اور نامراد بنا دے گا. لیکن ہمت کرو، اللہ آپ کا حامی ہو، ظالموں کے ساتھ تعاون نہ کرو. ولا ترکنوا الی الذین ظلموا، میرے پیارے، ظالم کی طرف کبھی تھوڑا سا میلان بھی اختیار نہیں کرنا، اگر کر دیا فتمسکم النار، تم لوگ بھی جہنم سے بچو گے نہیں. مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے، میرا نبی تو قتل نہیں کرتا، اس کے امت کو سمجھایا جا رہا ہے، امت کو سمجھایا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ ان ظالموں سے ہماری نجات عطا فرمائے، کوئی غیرت مند حکمران اللہ ہمیں دے دے. فلسطین اور ماں اور بہن، معصوم بچوں کے غمخوار خدا ہمیں عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ ظالموں کی پشت بنائی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.